الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وقال تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤولون عن رعيته میرے محترم دوستو عزیز ساتھیو ہر انسان جب 14 یا 15 سال سے اوپر ہوتا ہے اور 25 سال تک جاتا ہے تو اس کی زندگی میں ایک ایسا مرحلہ آتا ہے جب اس کے جذبات اس کے قابو میں نہیں رہتے یہ ہر سب کے ساتھ ہوتا ہے اور کوئی آدمی یہ بولتا ہے میرے ساتھ نہیں ہوتا انہیں دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا آدمی ہے کیونکہ یہ مرحلہ یہ زندگی کا سب کے ساتھ سب کی زندگی میں یہ مرحلہ آتا ہے تو اسی مرحلے میں اپنی جوانی کی حفاظت کرنا یہی کمال ہے اور جو اس جوانی میں اپنی جوانی کی حفاظت کرے گا ان اوقات میں تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کو عرش کے سائے میں بھی جگہ نصیب فرمائیں گے وہ جوان جو اپنی جوانی کی حفاظت کرے چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو کوئی بھی ہو تو جو اپنی جوانی کی حفاظت کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرمائیں گی کتنا خوش نصیب آدمی ہے تو جب اتنی عمر ہوتی ہے 15 سے جب آدمی بالغ ہوتا ہے یا عورت ہو تو بالغ ہونے کے بعد سے 25 سال تک یا 30 سال تک مان لے تو ایک جذبات جو ہے وہ اپنے آپ کو اندر سے ایک کڑن محسوس ہوتی ہے تو اپنے نفس جو ہے خود کو بھڑکاتا ہے خود کو بہکاتا ہے لیکن اس پر کنٹرول کرنا ہے اگر اس وقت کوئی آدمی کسی کو بولتے کہ مجھے تم سے محبت ہے بہت سارے لوگوں کو بولتے ہیں تو وہ سمجھے کہ یہ وقتی محبت ہے یہ حقیقت نہیں ہے زندگی کی حقیقت کچھ اور ہے آج کل لوگ فلم دیکھ کر اپنی زندگی کو ناپ لیتے ہیں جو فلم ہو رہا ہے انہیں سوچتا کہ میری زندگی میں یہی ہوگا لیکن ایسا نہیں وہ 2 گھنٹے میں ختم ہو جاتا معاملہ لیکن یہ پوری زندگی کا معاملہ ہے 60-70 سال کا معاملہ تو حقیقت کچھ اور ہے وہ جھوٹی محبت ہوتی ہے کہ اس عمر میں جھوٹی محبت کے دباؤ میں آ کر اور جھوٹی محبت میں آ کر اپنے قدموں کو اس کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں تو وہ جھوٹی محبت ہوتی ہے لیکن حقیقت کچھ اور ہے زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ آپ کی شادی ہوگی زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ آپ کا ایک شوہر ہوگا یا مرد ہے تو اس کی ایک بیوی ہوگی اور زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ آپ کے بچے ہوں گے آپ کی ساس ہوگی آپ کے سسر ہوں گے آپ کی جو ہے نندے ہوں گی آپ کے دیور ہوں گے پھر آپ کے بچے جوان ہوں گے کل کو یہ زندگی کی اصل حقیقت ہے اور پھر اس سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ شوہر کی خدمت کرنا ہے یہ زندگی کی اصل حقیقت ہے لیکن ہم لوگ آج یہ معاشرہ ایسا ہے کہ اس معاشرے میں اگر کوئی جھوٹ بھی ویسے ہی بولتے مجھے تم سے محبت ہے اور یہ عمر ایسی ہوتی ہے اس عمر میں کوئی اگر کسی کو جھوٹے ہی بولتے میں آپ سے محبت کرتا ہوں اور میں آپ کے لیے چاند تارے بھی توڑ کے لا سکتا ہوں تو وہ سب سے پہلے تو لڑکی پھسل جاتی ہے عورت بہت جلدی پھسل جاتی ہے تو اسی عمر کی حفاظت کرنا ہے اور یہ سمجھے کر اس عمر میں مجھے کوئی ایسی باتیں بول رہا ہے یہ دھوکہ ہے یہ سب سے بڑا دھوکہ ہے اور کسی غیر کے ساتھ بھاگ جانا اب تو جو ہے مسلمانوں کے عجیب حالات ہیں کہ مسلمان کی لڑکیاں غیروں کے ساتھ بھاگ جا رہی ہیں آواز آ رہی اوپر تو آج ہماری جو مسلمان بچیاں ہیں غیروں کے ساتھ بھاگ جاتی تو انہیں سوچتی یہی اصل حقیقت ہے یہ حقیقت نہیں ہے ورنہ جو لڑکی بھاگ گئی ہیں وہ نیوز سن کر دیکھیں پیپر اٹھا کر دیکھیں نیوز سنیں وہ نیوز چینلوں سے جڑی رہیں تو ان کو معلوم ہوگا کہ ان کو بھاگنے کے بعد کیا معاملات ہوتے ہیں تو آج جو انشاءاللہ جو باتیں ہوں گی وہ اسی عنوان پر ہوں گی کہ جو لڑکے بھاگ رہی ہیں ان کا کیا حال ہے وہ بھاگنا کیسا ہے جو بھاگ رہے ہیں ان کا کیا ہے تو یہ ایک دھوکہ ہے اس عمر میں اگر کوئی یہ بول دے کہ مجھے آپ سے بڑی محبت ہے میں چاند کے ستارے بھی توڑ کر لا سکتا ہوں تو سوچے یہ سب سے بڑا دنیا کا جھوٹا آدمی ہے چاند تارے کسی کے باپ نے نہیں لگائے یہ لگائے ہوئے اللہ تعالیٰ کے یہ کون بھی نہیں لا سکتا جس آدمی کا خود کا پیٹ پالنا نہیں آ رہا جو خود نوجوان غیر مسلم ہے چاہے مسلمان ہے جھوٹے وعدے کر کے کسی کی لڑکی کو پھنساتا ہے وہ خود یہ سوچے کہ میں خود اپنے باپ کے ٹکڑوں پر پل رہا ہوں ورنہ ایک مہینہ گھر سے باہر رہ کر دیکھے تو معلوم ہو جاتا تو یہ خود اپنے باپ کے ٹکڑوں پر پل رہا ہے اپنے باپ کے بنائے ہوئے گھر میں رہ رہا ہے لیکن یہ کسی اب اس بچے کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو وعدے کر رہا ہے اس کے جھوٹے وعدے ہیں
या खुद का घर नहीं बना सका, खुद के लिए खुद के पैसों से अपने लिए गाड़ी नहीं खरीद सका, तो मुझे चांद तारे कहाँ से लाएगा। तो ये जो उम्र होती है, इस उम्र में हर नौजवान चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो अंधी हो जाती है। तो उसको जब अंधी हो जाती है तो समझ में नहीं आता मुझे क्या करना है। तो ऐसी लड़की जो भाग गई किसी गैर मुस्लिम के साथ, मैं तो उनसे ये कहना चाहता हूँ कि कल को जब आप के बच्चे होंगे तो आप अपने बच्चों को क्या नाम दोगे। और ठीक है, कल आपके बच्चे जब बड़े हो जाएंगे और आपके बच्चे आपसे पूछेंगे हमारी खाला कहाँ है, अब छुट्टियाँ चल रही हैं, ये छुट्टियों में हर बच्चा अपने कोई अपने खाला के घर को जाता, कोई मामू के घर को जाता, कोई मामी के घर को जाता, कोई फूफा के घर को जाता, कोई नाना के, कोई दादी के, सब जाते। लेकिन जो लड़की भाग गई किसी गैर मुस्लिम के साथ, जब उसके बच्चे कल को बड़े होंगे वो बच्चे पूछेंगे हमारी खाला कहाँ है, हमारी फूफो कहाँ है, हमारे नाना कहाँ हैं, कि छुट्टियों में सारे रिश्तेदार कहीं ना कहीं कोई तो भी जा रहे रिश्तेदारों के, हम कहाँ जाएं, हमारे लिए तो कोई है ही नहीं। क्योंकि जो लड़की अपने घर से भाग गई है उसके लिए सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, उसके लिए सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, अब उसके लिए कोई दरवाज़ा खुला हुआ नहीं है। बाप का सर जिसने झुका दिया, जिसने बाप को जलील कर दिया, बहन को जलील कर दिया, और जिसने अपने पूरे ख़ानदान को जलील कर दिया है, उस औरत को, उस लड़की को कैसी इज्जत मिल सकती है। उस लड़की को तो माशरे में इज्जत नहीं मिल सकती जिसने अपने ख़ानदान से बगावत की। वरना ऐसी लड़की ये सोचे मेरे भागने के बाद मेरी एक छोटी बहन है, इस बहन का रिश्ता कैसे होगा, कौन इससे शादी करेगा, मेरा एक भाई है, इस भाई का रिश्ता कैसे होगा, कौन भाई से शादी करेगा, मेरा एक बाप है, मेरी माँ है, तो मेरे माँ बाप माशरे में किस तरह सर उठाकर चलेंगे, उनको तो लोग वैसे ही मार देंगे, जलील कर देंगे उनको, तो उनको तो लोग ताने से मार देंगे कि इस घर में शादी नहीं करना है, कि इस घर की बच्ची एक भाग गई थी। ना तुम्हारा बाप की कोई इज्जत, ना बहन भाइयों के रिश्ते हो रहे हैं, ये भागने वाली सोचे, और ये कर्जा है, आज तू भागी है कल की तेरी औलाद भी भागेगी। आज जो लड़की भागी है किसी गैर मुस्लिम के साथ, कल को इसकी औलाद ही भागेगी। यकीन न आए तो तजुर्बा कर लें, अभी उम्र है बहुत तुम्हारी, तो तजुर्बा करके देख लें ऐसा होगा। क्योंकि जिसने अल्लाह के कानून को तोड़ा है उसको सुकून मिल जाए और वो सुकून की ज़िंदगी गुजार ले, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अल्लाह के कानून को तोड़ने वाला न दुनिया में सुकून मिल सकता है, ना आखिरत में सुकून मिल सकता है। कम से कम ईमान तो है, ईमान के साथ इस दुनिया से जाएंगे तो कम से कम थोड़ी बहुत जो अजाबात होंगे ठीक हो जाएंगे, लेकिन उसके बाद जन्नत तो मिल जाएगी। लेकिन गैर मुस्लिम के साथ भागकर उसके धर्म को, उसके मजहब को अपना कर, ये भी उस मजहब में शामिल हो गई है, ये मुर्तद हो गई है, और मुर्तद की सज़ा कत्ल है। तीन जुर्म ऐसे हैं इस्लाम के अंदर, उनकी सज़ा कत्ल है। एक, जो मुर्तद हो जाए, ईमान को छोड़ दे, ईमान से फिर जाए, इस्लाम से फिर जाए, और दूसरा मजहब इख्तियार कर ले। अगर मुसलमानों की हुकूमत है, इस्लामी हुकूमत है, तो इस्लामी, अगर वो कोई आदमी दूसरा नहीं करेगा, इस्लामी हुकूमत है वो करेगा। ऐसा नहीं कोई आदमी मजहब छोड़ दिया और जाके कोई तो भी मेरे को मैंने मार दिया इसको, ऐसा नहीं। बल्कि इस्लामी अगर हुकूमत है तो इस्लामी हुकूमत के तहत उसको कत्ल किया जाएगा, जो मुर्तद हो गया, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। और दूसरा, वो आदमी जो शादीशुदा होने के बावजूद भी जो है जिना करे, भाई तेरी शादी हो गई ना, बीवी है, फिर भी आदमी जिना करे, तो ऐसा आदमी को इस्लाम में हुक्म यह है कि इसको कत्ल किया जाए, इसको संसार किया जाए, इसको नीचे खड्डे में दाबकर इसको जो है पत्थरों से मारा जाए, जब तक मर ना जाए इसको मारा जाए। और दूसरे, जो आदमी किसी को कत्ल कर दे तो बदले में कत्ल किया जाएगा। इन तीन आदमियों की सज़ा इस्लाम में कत्ल है। तो जो लड़की गैर मुस्लिम के साथ भाग गई है, मुर्तद हो गई है, तो वो तो ख़त्म, उसका तो मामला ख़त्म है, वो तो जो मुर्तद हो गई इस्लाम के अंदर नहीं है। इसलिए दुश्मनों की साजिशों को हर मुसलमान समझे, हर मुसलमान, हर इंसान दुश्मनों की साजिशों को समझे कि दुश्मन क्या क्या साजिशें रच रहे हैं। दुश्मन की साजिश ये है कि जितनी भी कॉलेज में पढ़ने वाली लड़कियां हैं, या जो गरीब लड़कियां हैं, या जो बेसहारा और यतीम लड़कियां हैं जिनके आगे पीछे कुछ भी नहीं है, दुश्मनों की साजिश ये है कि हर मुसलमान लड़की के पीछे उन्होंने चार पाँच जो है गैर मुस्लिम लगाए हुए हैं, तो इनके पीछे लगे रहो, किसी ना किसी के तो बहकावे में आएगी, किसी ना किसी। इसलिए मैं कहता हूँ कि जो आदमी को मालूम हो गया है कि कॉलेज का हाल किस तरह है, नौजवान लड़कियों का हाल किस तरह है, बेपर्दा जाएगी तो बाहर किस तरह रात दिन मर्डर और केस और मर्डर के और रेप के असमत दरी के वाकयात भरे हुए हैं, आप पेपर उठाकर देख लो, किसी दिन का कोई पेपर ऐसा खाली नहीं होता जिस दिन मर्डर और रेप ये दो वाकयात ना हों। न्यूज़ में आप देख लें हर दिन, छोटी बच्ची हो बड़ी बच्ची हो। इसलिए मैं कहता हूँ कि यहाँ शादी के लिए लोग उम्र देखते हैं कि मेरी जिससे शादी होगी या मेरे बेटे की जिससे शादी होगी उसकी उम्र क्या है, लेकिन रेप करने के वास्ते कोई आदमी जो है कोई उम्र नहीं देखता है। रेप करने के वास्ते कौन उम्र देखता है? आपने देखा नहीं, न्यूज़ में देखे आप 7 साल के बच्चे के साथ, 8 साल के बच्चे के साथ, 10 साल के बच्चे के साथ रेप हो गया। यहाँ शादी के लिए उम्र देखी जाती है लेकिन रेप के लिए कोई उम्र नहीं देखी जाती। तो जो लोग जिनके सामने हालात मालूम है, सबको हालात मालूम है, कौन ऐसा किसको हालात नहीं मालूम, सबको हालात मालूम होने के बावजूद भी अपने नौजवान लड़कियों को आवारा छोड़ दिया है, तो ये आदमी वो है, ये चाहता ही नहीं है कि मेरी बेटी भी जो है पर्दे में रहे,
मेरी बेटी भी जो पाकदामन रहे, मेरी बेटी भी क़यामत के दिन सही सलामत ईमान की हालत में इस दुनिया से उठाई जाए और ईमान इस्लाम के साथ जन्नत में दाखिल हो जाए। इन्हें चाहता ही नहीं, दुश्मनों की साजिशों को समझे। अब दुश्मनों ने अपने लड़कों को, कई कई लड़कियों को जो कॉलेज में पढ़ने वाली अक्सर लड़कियाँ हैं, कॉलेज एक खुला मैदान है भाई, कॉलेज तो अब घर में एक लड़की रह रही है, उसको उसके वास्ते कोई आदमी कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन उस तक नहीं पहुंच सकता। लेकिन जो एक लड़की कॉलेज में पढ़ रही है, अकेली कॉलेज जा रही है, अकेली कॉलेज से आ रही है, तो इसको एक खुला मैदान मिल गया है, इन्हें जो चाहे वो कर सकती है। इसलिए हमारे उस्ताद तो फरमाते थे कॉलेज जो है ना, कॉलेज उम्मुल खबाइस है, सारे गुनाहों की जड़ कॉलेज है, सारे गुनाहों की जड़। जिसने कभी ज़िंदगी में नशे को हाथ नहीं लगाया, कॉलेज में जाकर वो भी नशा करने लगता है। जिसने ज़िंदगी में कभी जो शराब को नहीं पिया, लेकिन दोस्तों की जब वहाँ बर्थडे पार्टी होती है, और जो या कॉलेज ख़त्म होने के आखिर साल में जो बातें होती है, वो पार्टी होती है, वहाँ पर शराब लाई जाती है, इन्हें भी शराब पीता है। ज़िंदगी भर बच गया, पूरी ज़िंदगी बचा, लेकिन आज आके फंस गया है। इसलिए उम्मुल खबाइस इस कॉलेज को कहा गया है कि कॉलेज जो है उम्मुल खबाइस है, वो कॉलेज कि जिसमें सब एक साथ पढ़ रहे हैं। हालांकि सब ऐसे नहीं है, जिसकी जिनके हालात ठीक हैं, जिन कॉलेजों के जिनमें जो है कैमरे लगाए हुए हैं और जहाँ पढ़ाई अच्छी तरह होती है और वहाँ तरबियत है, सब कुछ है, इसलाह हो रही है, वो तो ठीक है, लेकिन सबके ऐसा नहीं है। लेकिन जो ऐसे हैं, अक्सर ऐसे हैं जिसमें मखलूत तालीम है, जिसमें जो को एजुकेशन है, लड़की लड़की सब एक साथ पढ़ रहे हैं, तो उनका हाल तो ये है कि ये कॉलेज नहीं बल्कि उम्मुल खबाइस है। इसलिए मुसलमान लड़कियों को चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी को बर्बाद होने से बचाएं, आवारा दोस्तों के साथ ना फिरें। इसलिए मुसलमान की लड़कियों को ये दुश्मनों ने जो पीछे लगाया हुआ है ना, ये कह के लगाया हुआ है कि मुसलमानों की लड़कियों को आवारा बनाया जाए, बदचलन बनाया जाए। थोड़ी देर से चलन, तो मुसलमानों की लड़कियों को आवारा बनाया जाए, बच्चलन बनाया जाए, और उनकी कोख से हमारा गैर मुस्लिम जो है बच्चा पैदा हो, ये उनकी साजिश है कि मुसलमानों की कोख से, मुसलमानों की लड़कियां जो है उनकी कोख से जो है मुसलमानों के बच्चे पैदा हों, ये उनकी साजिश है। अब ये क्यों है, क्या वजह है, उनको क्या मिलेगा? अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम के अंदर फरमाया कि वद्द कसीरु मिन अहलिल किताबि लयुरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफ्फारा हसदन मिन इंदि अनफुसिकुम, वो तुमसे हसद करते हैं, बस हसद की वजह से। उनको कोई मोहब्बत नहीं है, कोई दीवानगी नहीं है, कोई उल्फत कोई उनसे नहीं है, सिर्फ हसद की वजह से दुश्मन यह चाहता है कि मुसलमान भी बदनाम हो जाए, बर्बाद हो जाए। मुसलमानों की लड़कियों की कोकों से हमारा गैर मुस्लिम का और गैर मुस्लिम का जो है नुतफा ठहरे और गैर मुस्लिम पैदा हो, गैर मुस्लिम बच्चा पैदा हो, ये सिर्फ हसद की वजह से। और गैर मुस्लिम लड़कियों को किस तरह डराया धमकाया जाता है, गैर मुस्लिम लड़कियों को तीन तलाक के नाम से डराया जाता है, देखो तुम्हारे मजहब के अंदर तीन तलाक है। बस तीन तलाक जो है ना, वो कोई जुल्म नहीं है, तीन तलाक तो इसलिए है कि भाई तुम्हारी नहीं बन रही, तुम्हारी बन रही नहीं, तुम्हारी लड़ाई हो रही है, तो तीन तलाक दे के अलग हो जाओ, तुम किसी दूसरे शादी कर लो, ना किसी दूसरे शादी कर लेगा, इसलिए है वो। अब हलाले से डराया जाता है, भाई हलाला तो इनकी सज़ा है। एक औरत को जब तलाक हो गई है, एक मर्द ने उसको तीन तलाकें दे दी हैं, तो अब इसके पास क्यों जा रही है? अब जब वो इतनी बुरी थी तो ना उसको तलाक दे दी, शोहर को कहा जा रहा है कि तूने उसको तलाक दे दी जब वो इतनी बुरी थी, तो उसको वापस क्यों ला रहे हो अपने निकाह में? अब तेरी सज़ा है कि हलाला हो, ये सज़ा है। अब लोगों को जो गैर मुस्लिम है, हमारी मुसलमान लड़कियां जिनके पास कोई दीन नहीं है, तालीमात नहीं है, जिनको बातें समझ में नहीं आती हैं, जो ऐसी लड़कियां हैं जिनको ये भी नहीं मालूम कि वज़ू के अंदर कितने फ़रज़ हैं, गुसल के अंदर कितने फ़रज़ हैं, जिन्होंने कभी दीन से ताल्लुक़ ही नहीं है जिनका कोई, तो उनको बहकाया जाता है हलाले के नाम से, तीन तलाक के नाम से, बुरक़े के नाम से, हिजाब के नाम से, नकाब के नाम से। देखो तुम्हारे अंदर, तुम्हारे मजहब के अंदर कितनी पाबंदियां हैं और कितनी जो है वो सब कुछ करना पड़ता है, फिर घर से बाहर निकलना पड़ता है, तुम आज़ाद नहीं हो, हमारे मजहब में आओगी तो आज़ाद हो जाओगी, इस तरह उनको बहकाया जाता है। अब जिसके पास तालीम नहीं है, वो समझती है भाई ये मजहब ठीक है, तो उन्हें अपना मजहब अपना दीन छोड़ देती है। लेकिन ऐसी लड़कियों को सोचना चाहिए, ये सिर्फ ये जो हो रहा है, ये सिर्फ जो है हसद की वजह से हो रहा है। उनको फ़ायदा क्या है? उनको कई फ़ायदे हैं, कई साजिशें हैं। सबसे पहली साजिश ये है, सबसे पहली साजिश तो ये है कि हसद की वजह से, जिसको अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर फरमा दिया, अब अल्लाह ने जिसको बोल दिया है तो वो बात बिल्कुल हकीकत है कि ये लोग तुमसे हसद करते हैं, तुमसे नफरत करते हैं, नफरत की वजह से ये चाहते हैं कि मुसलमानों की लड़के हमारे साथ भाग जाए। दूसरी वजह क्या है? दूसरी वजह है वो ये सोचते हैं, उनका ख्याल ये है, उनका इरादा ये है कि इनकी इज्जतें ख़त्म हो जाए। मुसलमानों की जो आज इतनी इज्जत बनी हुई है, मुसलमानों की चारों तरफ जो वाहवाही है, ये किसी तरह इज्जत और इनकी वाहवाही ख़त्म हो जाए। तीसरी वजह यह है कि मुसलमानों की लड़कियां बच्चलन आवारा बन जाएं। चौथी वजह यह है कि मुसलमानों की लड़कियां धंधे वाली बन जाएं, जिस्म फरोशी वाली बन जाएं, क्योंकि चंद दिन के बाद इनको लात मार दिया जाएगा। कौन रखता भाई, आगे मैं आपको बताऊंगा, तो कौन रखता है? जिसको हर गैरतमंद आदमी, जिसको अंदर गैरत है, थोड़ी बहुत शर्म हया है, वो कभी भी गर्लफ्रेंड से शादी नहीं करता है। हर इंसान को अपनी बीवी नेक चाहिए, हर इंसान को अपनी बीवी पाकीज़ा चाहिए, हर इंसान को अपनी बीवी और इफ़त से भरी हुई चाहिए, शर्म से भरी हुई चाहिए, ऐसी बीवी चाहिए कि जिसकी तरफ किसी ने नज़र उठाकर भी ना देखा हो।
हालांकि ये आदमी ये गुमान अपनी बीवी के बारे में तो कर सकता है, लेकिन गर्लफ्रेंड के बारे में ये गुमान कौन भी नहीं कर सकता। इसलिए कोई भी इंसान गर्लफ्रेंड से शादी करना नहीं चाहता है। तो तीसरी वजह जिस्म फरोशी, चौथी वजह धंधा बनाने वाले चाहते हैं, चौथी वजह ये कि मुसलमान किसी तरह बदनाम हो जाए, मुसलमान किसी तरह बदनाम हो जाए, बहुत ज़्यादा इज्जत है। और छठी वजह यह है कि मुसलमानों की आबादी कम हो जाए, कि हम जब गैर मुस्लिम लड़कियों से शादी करेंगे तो इनकी आबादी कम हो जाएगी। और सातवीं वजह यह है कि हमारा गैर मुस्लिम हमारा बच्चा इनकी कोख से पैदा हो। जब हमारा बच्चा इनकी कोख से पैदा होगा तो हमारा नाम होगा, हमारी जो है जनसंख्या बढ़ेगी, हमारी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी। लेकिन पॉपुलेशन ऐसे ज़्यादा नहीं होगी, पॉपुलेशन को ज़्यादा करने वाले कम करने वाले अल्लाह हैं। वो बच्चा पैदा होने के बाद मर भी सकता है, वो बच्चा नहीं भी पैदा हो सकता है, पैदा होने से पहले ही मर सकता है, सब कुछ हो सकता है। तो पॉपुलेशन को घटाना और बढ़ाना ये सब अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में है। और आठवीं वजह क्या है, वो चाहते हैं कि हमारी कसरत ज़्यादा हो। मुसलमानों की कसरत कुछ ज़्यादा ही है, इसलिए मुसलमान एक ज़माना था सिर्फ 2-3 करोड़ थे, अखंड भारत था, उसके बाद 11 करोड़ हुए, 15 करोड़ हुए, 35 करोड़ हो गए, 40 करोड़ हो गए। मुसलमान इतने ज़्यादा क्यों हो रहे? इसलिए मुसलमान की बच्चों को अपने साथ जब भगाएंगे तो इनके कोख से जो बच्चा पैदा होगा वो बच्चा बड़ा होगा तो वो गैर मुस्लिम होगा, जो गैर मुस्लिम होगा तो हमारी कसरत जो है बढ़ाई जाएगी, बढ़ जाएगी हमारी कसरत और हम ज़्यादा हो जाएंगे तादाद में। लेकिन इस्लाम तादाद से नहीं फैलता है, इस्लाम को फैलने की तो कोई और वजह है, इस्लाम को फैलने की वजह यह है इस्लाम जो है वो अमल से मुतासिर होता है, कुरान से मुतासिर होता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से, उस सहाबा के वाकयात से मुतासिर होकर लोग कलमा पढ़ते हैं, पॉपुलेशन से कोई मुतासिर नहीं होता है। तो सबसे पहले क्या है, अपनी बच्चियों पर नज़र रखें, जो हमारे जवान बच्चे आएँ उन पर नज़र रखेंगे तो सब कुछ होगा। तो इसलिए ये हसद की वजह से हो रहा है। दुश्मनों को कोई मोहब्बत वहब्बत नहीं है, गैर मुस्लिम को कोई मोहब्बत नहीं है। भाई आप ये सोचो, एक वक्त था जब अब भी है वो वक्त अभी गया नहीं है, जब एक गैर मुस्लिम की शादी होती है तो वो अपनी जिस लड़की से शादी होती है उसकी कुंडलियाँ मिलाते हैं, उसकी रेखा मिलाते हैं, बाबा को बुलाते हैं, तुम्हारे देखो कुंडलियाँ मिल रही है नहीं मिल रही है, अमावस है कि नहीं है, इतनी सारी चीज़ जो देखते थे। कल तक जो कुंडलियाँ मिलाते थे, कल तक जो रेखाएँ मिलाते थे, और कल तक जो मुसलमान लड़कियों से और लड़कों से बात करने तैयार नहीं थे, इज्जत देने तैयार नहीं थे, आज अचानक क्या हुआ कि उनको मुसलमान की लड़की पसंद आ गई। लड़की खुद ये सोचे, जो अपनी मजहब की लड़की से, हालांकि ब्राह्मण जो है ना वो दीची कौम की लड़की से तो शादी नहीं कर सकता, दलित से शादी नहीं कर सकता, अगर कोई ब्राह्मण दलित की लड़की से शादी कर लेता है तो उसको वहाँ से मारकर बाहर भगा देते, ये बस्ती में रहना है तू, कि गरीब वो नीची जात की लड़की से कहीं को शादी कर लिया। तो जो आदमी अपने मजहब, सिर्फ जात छोटी है लेकिन मजहब अपना ही है, हिंदू ही है, ये भी हिंदू है, लेकिन हिंदू होने के बावजूद हिंदू लड़की से शादी नहीं कर रहा, और अगर शादी कर रहा है तो ब्राह्मण ब्राह्मण लड़की से शादी कर रहा है, तो कुंडलियाँ निकाली जा रही हैं, रेखाएँ मिलाई जा रही हैं, और उनकी जो है क्या क्या है, मंगल हनी क्या क्या होता है वो मुझे तो नहीं मालूम ज़्यादा, सब आप लोग जानते हैं। तो वो सब मिलाने के बावजूद वो बाबा बताते हैं कुंडलियाँ मिल रही हैं, सब कुछ मिल रहा है, तो फिर दिन तारीख रखा जाता है। जब इतना एक गैर मुस्लिम इतना देखने के बावजूद शादी करता था, आज अचानक से कैसा ऐसा क्या हो गया कि कुंडलियाँ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ रही, रेखाएँ मिलाने की जरूरत नहीं पड़ रही है, बाबा को बुलाने की जरूरत नहीं पड़ रही है, 50 रुपए में शादी हो रही है गैर मुस्लिम को बच्ची को ले जाकर भगाकर। जिन लोगों ने अंबेडकर को इज्जत नहीं दी, जिन लोगों ने अंबेडकर जो पढ़े हैं ना, वो जब उस वक्त में जो बड़ी जात के लोग थे वो आगे बैठते थे, अंबेडकर सबसे पीछे अपना घर से चार्ट लेके आते थे, पीछे बैठ के पढ़ते थे नीचे, और अंबेडकर को इजाजत नहीं होती थी वो स्कूल जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं उस स्कूल के घड़े को हाथ लगाएं। वहां का एक चपड़ासी होता था, चपड़ासी समझते ना आप, जो पूरा काम वाम करता है, तो चपड़ासी होता था, वो चपड़ासी को बोलता था मुझे प्यास लगी है, तो चपड़ासी उस घड़े में उनका जो गिलास होता था उस गिलास में अंबेडकर को पानी देते थे, अंबेडकर पानी पीते थे। एक दिन उसको प्यास लगी बहुत ज़्यादा, अंबेडकर को, चपड़ासी था नहीं, अब उन्होंने प्यास की शिद्दत में बर्दाश्त नहीं हुआ तो घड़े को सिर्फ हाथ लगाया, तो जो ब्राह्मण कौम है उन लोगों ने उसको देख लिया, इतना मारा कि अंबेडकर का सर भी फाड़ दिया। तो जिन लोगों ने अंबेडकर को इज्जत नहीं की, आज अंबेडकर की मूर्ति को तोड़ा जाता है, जगह जगह देख लिया आप, अंबेडकर ने संविधान लिखा, संविधान जो अपने हिंदुस्तान का संविधान है उसको लोग फाड़ रहे हैं कि अंबेडकर का संविधान हमें नहीं चाहिए, अंबेडकर की मूर्ति को तोड़ा जा रहा है। तो जो लोग अपने कौम के आदमी के नहीं हुए वो गैर मुस्लिम बच्चों को कैसे हो जाएगा। तो ये बातें गैर मुस्लिम बच्ची को समझने की है कि एक मेरा कैसे हो जाएगा, मोहब्बत नहीं है, ये तुम्हारी इज्जतों को तातर करना चाहते हैं। जिसको मोहब्बत होती है ना, मुझे अपनी बीवी से मोहब्बत है तो अपनी बीवी के भाइयों से भी मोहब्बत है, अपनी बीवी के वालिदैन से भी मोहब्बत है। ये कैसी मोहब्बत है कि मोहब्बत में सिर्फ लड़की को लेकर भाग गया, उसके भाइयों से सख्त नफरत है, उसके वालिदैन से सख्त नफरत है, और उसके रिश्तेदारों से सख्त नफरत है। इतनी नफरत, वो सोचता है कि अगर जिस लड़की को मैं भगा के लेके आया हूँ, इस लड़की का अगर बाप और भाई कहीं मिल जाए तो मर्डर कर दूंगा मैं,
आप खुद देखें, सबकी शादी हो गई तो खुद देखें कि सालों से मोहब्बत है या नहीं है, ससुर से सास से सबसे मोहब्बत है। तो ये कैसी मोहब्बत है कि यहाँ पर सिर्फ एक आदमी को भगाने को तैयार है लेकिन उसके ख़ानदान से नफरत है। तो जिससे मोहब्बत होती है उसके पूरे ख़ानदान से मोहब्बत होती है, तो ये मोहब्बत नहीं है। हया का नाम लोगों ने मोहब्बत रख दिया है। अपने बिस्तर को गर्म करने का नाम लोगों ने मोहब्बत रख दिया है। बिस्तर गर्म करना है मुसलमान लड़की के साथ, इसलिए उन्होंने इसका नाम मोहब्बत रख दिया। ये मोहब्बत है, हालांकि मोहब्बत नहीं है, ये धोखा है। इसलिए लड़कियां अपने अकल पर ज़रा जोर डालें, अपनी अकल से सोचें, अपने अकल का इस्तेमाल करें। लड़कियों के अंदर औरतों के अंदर अकल ज़रा कम होती है, लेकिन इस बात को तस्लीम नहीं करते हो। घर में बीवी को बोलते तो मार देती, मेरे में अकल कम नहीं है। उन्हें सोचती है मुझ में अकल ज़्यादा है, हालांकि ये हुजूर की बातें हैं कि अकल कम है। तो जिस औरत के अंदर, लड़की के अंदर अकल कम होती है तो उसको कोई भी भेका ले सकता है, कोई भी भेका देता है। इसलिए लड़कियां एक फ़ोन पे भेक जाती हैं, एक रिचार्ज पे भेक जाती है। तो इसलिए गैर मुस्लिम क्या है, बड़े फ़ोन दिलाकर, महंगे फ़ोन दिलाकर, गाड़ियां दिलाकर, रिचार्ज कर उनको भेका रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूं, मैंने पिछले जुमे भी कहा था, अगर किसी की बेटी के पास महंगा फ़ोन है तो पूछे महंगा फ़ोन कहां से आया है, गाड़ी है तो कहाँ से आई गाड़ी, महंगे ब्रांडेड कपड़े पहन लिए। एक बाप जो अपने लिए ईद के दिन भी कपड़े नहीं सिलाया, पुराने कपड़ों में ईद कर लिया सिर्फ बच्चों के खातिर, उसी बेटी के पास इतने महंगे ब्रांडेड कपड़े हैं कि जिसकी कीमत ही सूट की सिर्फ 5,000 रुपये है, कहाँ से आए वो 5,000 के सूट। तो ऐसे अपने घर में जाँच पड़ताल करेंगे, पूछेंगे तो सारे मसले हल हो जाएंगे। ये सिर्फ मुसलमानों से नफरत की वजह है, सिर्फ नफरत की वजह से मुसलमानों की लड़कियों को भगाया जा रहा है, बस और कुछ भी नहीं है। और सिर्फ दूसरा जो है वो हम जो भागने की वजह है वो ये है कि शादी हमारी लड़कियों की जल्दी नहीं हो रही। वक्त पर अगर शादी हो जाती तो आज ऐसे मामला पैदा ना होते। जब वक्त पर शादी नहीं हो, वक्त पर शादी कैसे होगी, शादियों के वास्ते 10 लाख रुपये जमा करना पड़ता है, 10-5 लाख रुपए है तो शादी होगी, वरना शादी नहीं होगी। तो ऐसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक शादी कैसी थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा फरमाया शादी करना, वो भी किसी मौके पर बयान किए जाएंगे। तो सिर्फ इस्तेमाल करना चाहते हैं हमारी लड़कियों को, चंद दिन के बाद वो अपने खुद दोस्तों से बात करता है, उनकी कॉल रिकॉर्डिंग है कितनी वायरल हो रही है, मैंने खुद सुना है। वो उन्होंने बताता, मैं मुसलमान की बच्ची को लेकर भगा गया, तो उन्हें बोलता तू शादी करेगा, अरे नहीं चंद दिन के वास्ते रखना का है फिर भगा देने का है, कौन शादी करते कौन रखते। मेरी बीवी जो होगी वो ऐसी होगी कि किसी ने उसको छुआ भी नहीं होगा, किसी ने उस पर नज़र भी नहीं डाली होगी। ये नहीं इसको चंद दिन के वास्ते इस्तेमाल करने के वास्ते लेके आए बस और कुछ भी नहीं, वरना यकीन ना आए तो बीबीसी न्यूज़, सबको मालूम है बीबीसी न्यूज़ पे अभी चंद दिन पहले की एक खबर है। तो उन्होंने एक लड़की का इंटरव्यू ले रहे थे, मुसलमान लड़की का इंटरव्यू लिया। तो मुसलमान लड़की ये बोल रही है कि मैं जिसके साथ भागी थी, मेरे साथ कॉलेज में पढ़ता था, वो मुझसे बड़ी मोहब्बत करता था, बड़े बड़े वादे करता था और बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। तो हम दोनों ने घर से भागकर और घर वालों के ख़िलाफ़ आकर शादी कर ली। शादी हो गई, शादी को सिर्फ एक हफ़्ता हुआ, कितना, एक हफ़्ता हुआ। जब एक हफ़्ता हुआ तो एक हफ़्ते के बाद हम लोग कहीं किराए पर रह रहे थे। ये बीबीसी की न्यूज़ है, ये हमारी अपनी बनाई बातें नहीं है, आप देखें मज़ा कर आपको मिलेगा। तो हम एक रूम पर रह रहे थे, उसके दोस्त आए, 10-12 दोस्त आए। जब 10-12 दोस्त आए तो उसने अपने दोस्तों को इजाज़त कर ली कि मैं तो फारिग हो गया, अब तुम भी फारिग हो जाओ। तो वो सामने बैठा हुआ था, मैं चीखती रही, चिल्लाती रही, मैं बोलती रही मैं तेरे साथ आई, घर वालों को छोड़ा, बाप को छोड़ा, माँ को छोड़ा, सारे खानदान को छोड़ा, सारे खानदान से बगावत तेरे लिए की, आज तेरे दोस्त मेरे साथ ये हरकत कर रहे हैं, तू उनको मना नहीं कर रहा। तो उसके जो जुमले थे, उसके जो अल्फाज थे, उसने क्या कहा, मैं तो तुझे रखेल बनाने के लिए लेके आया था, मैं तेरी जैसी लड़की से शादी करूँगा, तू अपने बाप के नहीं हुई तो मेरी क्या होगी, तो अपनी माँ की नहीं हुई तो मेरी क्या होगी, तो अपने भाई अपने ख़ानदान की नहीं हुई तो मेरी क्या होगी। तो उसने कहा कि जब उन्होंने मेरे साथ इतनी दरिंदगी की तो मैं बेहोश हो गई, उन्होंने सोचा ये मर गई है, तो मुझे छोड़ के भाग गए। कुछ देर के बाद मैं होश में आई जब मैं यहाँ पर भाग कर आई हूँ। ये तो हमारे सामने के मामलात हैं। और इसी तरह यूपी, अभी उत्तर प्रदेश शामली का वाकया है, आपने भी सुना होगा, आपने भी देखा होगा, उस लड़की को मारकर भगा के ले गया, नईमा उसका नाम था लड़की का, शामली की लड़की, और उस लड़की को अपने साथ भगा के ले गया गैर मुस्लिम, चंद दिन के बाद अपनी ख्वाहिश पूरी की, उसके बाद एक बोरे में लिपट कर कुएं के अंदर फेंक दिया, आपने भी देखा होगा, कुएं के अंदर फेंक दिया। मालूम जब बदबू आई तो जब उठाया गया और जब पहचाना कराया गया ये कौन है मालूम है, तो मुसलमान लड़की थी, चंद दिन पहले, एक महीने पहले भागी थी। भागने के बाद जिसके साथ भागी थी, जिसके लिए मजहब छोड़ा, अपना नाम बदला, दीन छोड़ा, सब छोड़ा, आज उसी ने जो है मारकर कुएं में फेंक दिया है। ये जो वाक़ियात हैं, इससे बहुत सारे वाक़ियात हैं, वाक़ियात बैठाने बैठे तो टाइम ही ख़त्म हो जाएगा। ये जो वाक़ियात हैं, ये वाक़ियात से हर मुसलमान को चाहिए कि जिनकी जवान लड़के लड़कियाँ घर में, इन वाक़ियात से सबक हासिल करें, इन वाक़ियात से इबरत के लिए हैं, वरना खून के आंसू रोगे,
अभी इज्जत घर में है, अभी इज्जत दाव पे लगी नहीं है, अभी बेटी घर में है, अभी सब कुछ है, सब कुछ सही सलामत है, अभी अपनी अपने घर के अंदर दीन पैदा किया जाए, सब घर वालों को दीनदार बना दिया जाए, तो खून के आंसू रोने से बच जाओगे। वरना एक पेशाब करने वाले के साथ, एक गोबर खाने वाले के साथ, एक गाय का मूत्र पीने वाले के साथ आपकी लड़की भाग जाएगी, ये कितनी शर्म की बात है। फिर आपको नज़र छुपाने के लिए और आपको जो है अपना अपने आप को छुपाने के लिए कोई जगह नहीं बचेगी, वरना वो दिन आएंगे वो महाव पैदा होंगे। तो इसलिए उस दिन के आने से पहले पहले अपने आप को जो है, अपने बच्चों को, अपने जवान लड़के लड़कियों को बचाना है। तो इसलिए इन साजिशों को समझे, इन ये जो साजिश हैं इन साजिशों को समझे और इन पर अमल करें और अपने घर पर और अपने बच्चों पर नज़र रखें। फ़ोन से अपने बच्चों को दूर रखें। इंस्टाग्राम, अगर आपकी नौजवान बेटी का इंस्टाग्राम पर कौन से सिलेबस आता, कोई कॉलेज वाला किसी ने कहा कि स्कूल वाले ने मैं पढ़ाऊंगा इंस्टाग्राम पर, किसी ने नहीं कहा, वो जूम ऐप है उस पर पढ़ते हैं या बहुत सारे, लेकिन इंस्टाग्राम है हमारी लड़कियों को फ़ोन में और इंस्टाग्राम यूज़ हो रहा है सब कुछ। एक लड़की अभी भागी, चेन्नई की लड़की, तमिलनाडु का लड़का, अभी चेन्नई से वहाँ भागी और भागी तो मालूम हुआ बाद में कि इंस्टाग्राम पर बात हुई, और मुसलमान की लड़की गैर मुस्लिम वहाँ जाकर भाग कर शादी कर ली। बाद में जब मालूम कर गई तो मालूम हुआ कि इंस्टाग्राम पर उनकी बात हुई है। तो इंस्टाग्राम चलाने की ज़रूरत नहीं है, ये एक तूफ़ान है, ये एक आंधी है। तो इस तूफ़ान और आंधी से बचना है तो अपने घर पर नज़र रखनी पड़ेगी, वरना एक दिन ऐसा आएगा कि खून के आंसू रोगे, खून के आंसू, लेकिन जब इज्जत चली गई तो फिर वापस नहीं आएगी, इज्जत जाने के बाद फिर वापस नहीं आएगी। तो इससे के लिए क्या करें, सबसे पहले तो जल्दी शादी करें। जल्दी शादी नहीं हो रही तो खाली बच्चा देख कर निकाह कर दें, लेकिन यहाँ क्या है, नहीं बच्ची की जल्दी शादी कर दे तो पढ़ाई में जो है कुछ तो भी पढ़ाई में जो है रुकावटें आ जाएंगी। यहाँ कॉलेज को जा रही है, 10 लड़के इधर बैठे हैं, 10 लड़के इधर बैठे, 10 लड़के आगे बैठे, 10 लड़के पीछे बैठे हैं, लड़कों के साथ बस में जा रही है, लड़कों के साथ बस में आ रही है, लड़कों के साथ बातें कर रही है, अब डिस्टर्ब नहीं हो रहा, लेकिन एक आदमी से निकाह हो गया तो डिस्टर्ब हो जाएगा, वही वाह कमाल हो गए। इसलिए अपनी नौजवान बच्चे का सबसे पहले शादी नहीं हो रही तो जल्द से जल्द उसका निकाह कर दे, जब निकाह हो जाएगा नहीं तो शादी भी कर दे, शादी के बाद भी पढ़ सकते हैं, कौन मना करता, शादी के बाद नहीं पढ़ सकते। शादी के बाद जब, अब असल में मसला यह है कि हर किसी को रेडीमेड बीवी चाहिए, पढ़ी लिखी बीवी चाहिए, वरना जो पढ़ रही है वो पढ़ते हुए ज़माने में शादी कर ले और फिर उसको खुद पढ़ाए, फिर खुद पढ़ाए उसको, फिर उसको पढ़ाने में मज़ा आएगा, उसको पढ़ने में मज़ा आएगा, फिर इसके लिए एक हिफाजती और इसका एक रखवाला पैदा हो जाएगा जो उसको लाएगा ले जाएगा। वरना खून के आंसू रोना पड़ेगा। उस वक्त के आने से पहले पहले अपनी खबर लें। और एक वीडियो आपने देखा नहीं कि किस तरह हमारी नौजवान लड़की को जलील किया जा रहा है, सिर्फ ये बिस्तर गर्म करने के नमूने और कुछ भी नहीं है, चंद दिन के बाद मारकर फेंक दिया जाएगा, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा हमारी नौजवान लड़कों को, कैसे ये समझाएं बात, कैसे उनकी समझ में आए, कैसे उनको जाकर समझाएं भाई ये बात है किसी की, आपके घर में जाके, उसके घर में जाके आपकी बीवी को हम, आपकी बेटी को, बीवी को और आपकी नौजवान बच्चों को हम पकड़ के नहीं समझा सकते भाई, खाली हम बता सकते हैं यहाँ पर अमल आपको करना है, हम सिर्फ बता सकते हैं अमल आपको करना है, आपको अपने नौजवान बच्चों की फिक्र करना है, नौजवान पोते पोतरे जो भी है, वरना कैसा माहौल होगा, कैसे एक लड़की को एक गैर मुस्लिम भगा कर ले गया, वो वीडियो मेरे पास है, लेकिन वो वीडियो इतनी ऐसी है कि उस वीडियो को मैं इस मेंबर पर बैठ कर नहीं दिखा सकता, मैं आपको दिखा सकता, वरना इस बयान के, जब ये बयान चलेगा यूट्यूब पर तो इस बयान के साइड में मैं उस वीडियो को लगाऊंगा। तो एक गैर मुस्लिम मुसलमान की बच्ची को भगा कर ले गया और वो स्कार्फ में है, बुरखे में है, भगा कर ले गया और भगा कर लेगा कहीं जंगलों में ले गया। तो उसने कहा कि मैं जब यकीन करूंगा, जब तुम मेरा पेशाब पिएगी, मैं मोहब्बत का, उसने क्या कहा लड़की ने, मैं मोहब्बत करती हूँ, उसने कहा मैं ऐसे यकीन नहीं करूँगी, ऐसे यकीन नहीं करूँगा, मैं यकीन करूँगा जब तू मेरा पेशाब पिएगी। तो उसने मना किया, तो मैं तो पेशाब नहीं पी सकती, तो उसने कहा ठीक है तू बैठ, मैं तेरे ऊपर पेशाब करूँगा। तो उस लड़के ने फिर पेशाब किया उसके ऊपर और वीडियो बनाई, ये वीडियो मौजूद है। उस लड़की ने हिजाब में लड़की है, मुसलमान लड़की है, बुरखे में लड़की है, हिजाब है, फिर वो एक गैर मुस्लिम, एक गाय का पेशाब पीने वाला, एक पेशाब पीने वाला गोबर खाने वाला आदमी, ऐसा आदमी कि जब बस अल्लाह रहम करे क्या बताए, ऐसा आदमी मुसलमान लड़की के ऊपर पेशाब कर रहा है और वो खुशी खुशी अपने ऊपर पेशाब करा रही है। शर्म नहीं आई कि अपने हिजाब के ऊपर पेशाब कराते हुए। असल में मसला क्या है, असल में वो गैर मुस्लिम ये बताना चाहता है कि मेरे नज़दीक तेरी औकात है, मेरे नज़दीक तेरी औकात है, मैं तेरे को भगा के लाया। वरना उससे पूछती ये लड़की, क्या तूने कभी अपनी माँ के ऊपर भी पेशाब किया है, अपनी बहन के ऊपर भी पेशाब किया है, अपनी बहन से भी प्यार करता है ना, अपने भाई से भी प्यार करता है, अपने बाप से प्यार करता है, अपने पूरे रिश्तेदार में कोई लड़की ला और उसके ऊपर पेशाब कर तो मैं मारूंगी, तो हकीकत में मुझसे मोहब्बत करता है, इसको पूछना चाहिए था, लेकिन मोहब्बत में इतनी अंधी हो गई कि एक गैर मुस्लिम पेशाब कर रहा है और ये अपने हिजाब के ऊपर पेशाब करा रही है, अपने चेहरे के ऊपर पेशाब करा रही है। ये चेहरा तो वो था कि जिस चेहरे से कुरान को बोसा देना था, ये चेहरा तो वो था कि जब तेरे बच्चे पैदा होते इस चेहरे को देखते, तो इस चेहरे को देखने से बच्चों को एक हज का सवाब मिलता,
वरना ये चेहरा तो वो है कि जिस चेहरे को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने क़यामत के दिन लेकर जाएंगे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर का पानी पेश करेंगे। ये चेहरा तो वो है कि जिस चेहरे को लेकर हज़रत फ़ातिमा के सामने जाना है, हज़रत फ़ातिमा के हाथों से हौज़े कौसर पीना, ये वो चेहरा है। वरना जो असली में असलियत में हकीकत में मोहब्बत करता है वो अपनी बीवी को इज़्ज़त देता है, वो चाहता है कि मेरी बेटी, मेरी बीवी, मेरी बहन और मेरे जो बच्चे हैं और जो मेरी माँ है उनको वो मकाम मिले जो मुझे भी मकाम नहीं मिला। एक आदमी अपनी बहन बेटी के लिए कितनी परवाह करता है, कितनी फिक्र करता है, वो अपनी बहन के लिए इतनी फिक्र करता है कि मेरी बीवी को एक वक्त में मार लग जाए लेकिन बहन को ज़रा सी मार लग जाती है तो आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता है, माँ को भी मार लग जाती है तो आदमी बर्दाश्त कर ले सकता है, लेकिन बहन से इतना ज़्यादा प्यार होता है भाई को कि बहन को ज़रा सी खराच आ जाती है तो भाई तड़प जाता है। आज उसी जिसकी बहन होगी सोच कि उस भाई के दिल पर क्या बीती होगी कि जब एक उसकी बहन के ऊपर एक आदमी पेशाब कर रहा है। तो जो हकीकत में मोहब्बत करता है वो ऐसा नहीं करता है। तो तेरा तो चेहरा वो था कि जिसको देखकर हज का सवाब मिलता। औलाद जब अपनी माँ के चेहरे को देखती है एक मर्तबा तो उसको एक हज का सवाब, दिन में 100 मर्तबा देखे तो 100 हज का सवाब मिल रहा है। इसलिए मैं उस लड़की से कहना चाहता हूँ, अब कैसा लग रहा है, कैसा महसूस हो रहा है? असल में वो तुझे तेरी औकात बताना चाहता है कि मेरी नज़दीक तेरी औकात है कि मैं तुझे इसलिए लेकर आया हूँ कि तेरे ऊपर पेशाब करूँगा, बस इससे ज़्यादा मेरे नज़दीक तेरी कोई हैसियत नहीं है, तेरी कोई इज्जत नहीं है, तेरी कोई औकात नहीं है, बस ये तेरी औकात है। वरना तू तो वो थी कि तू तो कनीज़े फ़ातिमा है, तू तो वो थी कि तेरे कदमों के नीचे अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत को रखा है। हर औरत के कदमों के नीचे जन्नत है उसकी औलाद के लिए, उसकी औलाद चाहे वो माँ गैर मुस्लिम हो, चाहे वो माँ कैसी भी नाफरमान हो, माँ चाहे कैसी भी हो, माँ माँ है उसकी। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि हमारी अम्मी तो ऐसी नमाज़ नहीं पढ़ती, ये है वो है वैसे, भाई माँ चाहे कैसी भी है बस उसके कदमों के नीचे आपकी जन्नत है, जन्नत आपकी है, उसकी हो या ना वो अलग बात है लेकिन तेरी तो जन्नत है। तो भाई की इज्जत को इलाम किया अपने चेहरे पर पेशाब कराकर। असल में ये उनकी बद्दुआ है, जिस माँ से बगावत की, जिस भाई से बगावत की, जिस वाली साहब से बगावत की और बगावत करके जिस वालिदैन का दिल तोड़ा है उनकी जो बद्दुआएं हैं उनकी बद्दुआओं का असर है कि एक गैर मुस्लिम तेरे ऊपर पेशाब कर रहा है। असल में ये तेरी सज़ा है, ये तेरी औकात है और उनकी बद्दुआ है। तो इस मोहब्बत को हमारी नौजवान लड़की समझे, जिसको हकीकत में मोहब्बत होती है वो अपनी, जिससे मोहब्बत होती है लड़की से वो उस लड़की को अपने माँ बाप से जुदा नहीं करता। अब सबकी शादी हो गई, तुमने कहा कभी अपनी बीवी से कभी ज़िंदगी में अपने घर नहीं जाने का है और अपने भाई से लड़ाई करते, बाप से भी लड़ाई करते, बहनों से लड़ाई, अभी ऐसा कभी कहा है? कभी नहीं हुआ। बल्कि अपनी बीवी को अपने साथ लेकर जाते हैं, भाइयों से मिलाते हैं, वाली साहब से सबसे मिलाते हैं और अपने साथ लेकर आते हैं। नहीं तो जिस आदमी को हकीकत में मोहब्बत होती है वो आदमी आपका भी हमदर्द है, आपके ख़ानदान का भी हमदर्द है। वो जिसमें मोहब्बत होगी, अगर मैं किसी से दोस्ती है और मैं उससे बोलूँ भाई मेरी दोस्ती तेरी दोस्ती जब कायम रहेगी पहले अपनी दोस्ती तो उससे तोड़, का बेवकूफ़ है क्या? मेरी दोस्ती उससे भी तुझसे भी है। ऐसी उस लड़की को समझना चाहिए कि जो लड़का तुझे अपने माँ बाप से दूर कर रहा है ये तेरा भी नहीं होगा। अगर इसको हकीकत में मोहब्बत है तो तेरे ख़ानदान से भी मोहब्बत होनी चाहिए थी, सबसे मोहब्बत। इसलिए जिन लोगों ने अंबेडकर को इज्जत नहीं की, जो लोग अपनी नीची जात में शादी नहीं करना चाहते और अपनी जात में शादी हो जाती है तो घर से मारकर बाहर निकाल लेते हैं, वो लड़का आज तुझसे अचानक से कैसे शादी कर रहा है ये समझ में नहीं आ रहा। ये हमें तो समझ में आ रहा है, काश कि हमारे नौजवान लड़कियों की ये बात समझ में आ जाए। तो चंद दिन के बाद ऐसी लड़कियां जो गैर मुस्लिम के साथ भाग गई हैं चंद दिन के बाद किसी गटर में पाएंगी, वरना चंद दिन के बाद किसी सिग्नल पर भीख मांगती हुई पाएंगी, किसी सिग्नल पर भीख मांगती हुई और उनके पेट में जो है वो गैर मुस्लिम का नुतफा होगा, गैर मुस्लिम का जो है बच्चा होगा, नाजायज हराम पैदा होगा। इसलिए मुसलमान की शादी, मुसलमान अगर कोई है तो मुसलमानों की शादी, चाहे वो लड़का है चाहे लड़की है, मुसलमान की शादी गैर मुस्लिम से नहीं हो सकती। ये अल्लाह ताला का हुक्म है, हमारा हुक्म नहीं है। वला तनकहुल मुशरिकात हत्ता युमिन, ये सूरह बकरा है, आप पढ़कर देखें। मुसलमान चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो उसकी शादी जब दूसरे बंदे से जब शादी करेगी वो भी ईमान वाला होना चाहिए, ईमान वाले की शादी गैर ईमान वाले से नहीं हो सकती। ये पहली बात, ये अल्लाह का हुक्म है, हमारा बनाया हुआ हुक्म नहीं है। इसलिए हर आदमी की ज़रूरत है, हर आदमी अपना घर का निगहबान है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि हर आदमी अपने घर का निगहबान है। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसलून अन रियतिही, कि हर आदमी अपने घर का जिम्मेदार है, अपने घर की हिफाजत करना हर आदमी की जिम्मेदार है। उसकी बच्ची वहाँ जा रही, इसकी बच्ची वहाँ जा रही, उन्हें ऐसा कर रहा, उन्हें वो छोड़ो, अपने गिरेबान में देखो तेरे गिरेबान में क्या चल रहा है। अपने घर की हिफाजत कर लिया तो पूरी बस्ती सुधर जाती।
अपने बच्चों की हिफाजत कर ली तो सारे बच्चे सो जाते, दूसरे बच्चों के बारे में छोड़ो, अपने अपने घर की फिक्र करें, गैरतमंद बने, अपने अंदर कुछ ईमानी जज्बा पैदा करें, अपने अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत है, इस उम्मत का दर्द और इस उम्मत का जो गम अपने दिल के अंदर पैदा करें। इसलिए हर घर, हर बस्ती, हर महल्ला, हर गाँव, हर शहर के अंदर ये बात पहुँचनी चाहिए कि अपने नौजवान बच्चों को समझाना चाहिए कि उनका ईमान कैसे बचे, वो मुर्तद होने से कैसे बच जाए। ये हम सब की जिम्मेदारी है, हम सब जिम्मेदार हैं। ऐसा नहीं भाई उसका काम है, मेरा काम नहीं है, बल्कि ये सब की जिम्मेदार हैं। तो इस उनवान पर हर मस्जिद में बात हो, हर मदरसे में बात हो, हर सोसाइटी में बात हो, हर तंजीम में बात हो, हर जमात में बात हो। इसलिए सारे लोगों ने वेलफेयर सोसाइटी बनाई हुई है। जब रमज़ान का मौका आता है तो ज़कात फितरा लेकर गायब हो जाते हैं वो लोग। जब हमारे नौजवान बच्चे मुर्तद हो रही हैं तो वो ढूंढने से भी नज़र नहीं आते, उन लोग कहाँ चले गए। रमज़ान आता है तो बड़े बड़े बैनर लगे मस्जिद के सामने ठहर जाते हैं, हमारे को जो हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वो ठीक है, वो भी कर रहे हैं आप, लेकिन जो मुसलमानों की बच्चियां हमारी बहन है वो इन्नमल मुमिनून इख्वतुन फासलीहू बैन अखवैकुम, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं पूरी दुनिया में बसने वाले लोग तुम्हारे भाई और बहन है। जब पूरी दुनिया के लोग हमारे भाई और बहन है, हमारी खुद की बहन मुर्तद हो रही है हमारे सामने, और हम जो है वो बस रमज़ान में आए और बैनर दिखाए और लेकर चले गए, फिर पूरे साल नज़र नहीं आ रहे, तो इनकी इनको समझाना भी हमारी जिम्मेदारी है। तो इस उनवान पर हर जगह कॉन्फ्रेंस हो, जलसे हो, बयानात हो, इस उनवान पर किताबें लिखी जाएँ ताकि ख़वातीन इस्लाम जो है उनका ईमान बचे, वो मुर्तद होने से बचे। वरना वो दिन आएगा कि ये जो हवा है ना, ये कहीं भी आ सकती है। ऐसा नहीं है कि भाई फलां का घर है, फलां का घर है, फलां के साथ हो जाएगा, मेरे साथ नहीं होगा। भाई ये एक हवा है, एक तूफ़ान है। दुश्मनों की साजिश ये है कि हर मुसलमान की, हर बच्ची को जो कॉलेज में पढ़ने वाली है, उसके पीछे 10-10 लड़कों को छोड़ा हुआ है कि 10 लड़कों में से किसी एक के तो बहकावे में आएगी। अब एक उसको लैपटॉप देता है, एक महंगा फ़ोन देता है, उसको शॉपिंग कराता है, एक उसका रिचार्ज करता है, उसको होटलों में पिज्जे ले जाकर खिलाता है, तो वो किसी ना किसी के बहकावे में तो आती है। अब एक बार एक चांस देखते हैं, अगर एक चांस मिल गया तो एक चांस मिलने के फ़ौरन बाद उसकी वीडियो बनाते हैं। वो वीडियो बनाने के बावजूद बात वीडियो बन गई, अब वीडियो बनने के बाद इसको कुछ भी नहीं करना है, खाली ब्लैकमेल करना है। वो अपने घर से खुद चलकर आएगी और खुद अपने माँ बाप के खिलाफ केस करेगी कि मुझे खतरा मेरे माँ बाप से, क्यों? क्योंकि इसके पास वीडियो मौजूद है, इसके पास वीडियो है। तो वो मौका मिला कैसे? आज हमारी नौजवान लड़की सुबह 7 बजे घर से जाती है, पता नहीं कौन सा कॉलेज खुलता है 7 बजे, और शाम में 7 बजे 8 बजे घर को आ रही है, ये पता नहीं कौन सा कॉलेज है जो शाम में बंद होता है। भाई ये आपने कर्नाटक की बच्ची देखे नहीं, तबस्सुम परवीन शायद उसका नाम है, वो बच्ची इंटरव्यू, उसके हज़ारों इंटरव्यू मौजूद है, आप देखें कि उसने कर्नाटका के अंदर वो 12वीं क्लास में, सेकंड ईयर क्लास में सबसे फर्स्ट लड़की आई है, और उसने ये जो नंबरात हासिल किए हैं अपने घर से पढ़कर नंबरात हासिल किए हैं, कहीं कॉलेज नहीं गई पढ़ने, कहीं भी। उसने कहा कि जब ये हिजाब का मामला हुआ तो मैं पढ़ रही थी, तो मैं डर के मारे जो है कॉलेज नहीं गई, स्कूल नहीं गई, बल्कि अपने घर से पढ़ाई करती रही। जब एग्ज़ाम हुए अब सेकंड ईयर के, तो फर्स्ट आई है वो कर्नाटका में सबसे फर्स्ट, उसने घर रहकर पढ़ाई हासिल की है। तो अपनी बच्चियों को समझाएं कि ये पढ़ाई घर रहकर भी हो सकती है, ये पढ़ाई तो कहीं भी हो सकती है, घर रहकर भी हो सकती है। इसलिए दुश्मनों की साजिशों को समझे, दुश्मनों की चाल को समझे, और ये हम सब की जिम्मेदारी है अपनी लड़कियों के और अपने मुसलमान लड़कियों के ईमान बचाना, ये सबकी जिम्मेदारी, किसी एक आदमी की नहीं। और अगर कोई लड़की नहीं मानती है, बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारी लड़की नहीं मान रही, क्या करें, तो मेरे पास उसका ऐसा अच्छा तरीका है, आप ये अमल करोगे तो आपकी लड़की एक दिन भी घर से बाहर नहीं जाएगी, फिर आपकी लड़की ना दरवाजे से बाहर भी नहीं जाएगी, आप बोलोगे जाओ तो भी नहीं जाएगी। क्या करना? ऐसी लड़की को पकड़ कर गंजी कर देना, घुंडू बना देना उसको, ख़त्म। मेरे पास एक वाक्य ऐसे एक आदमी ने बताया, मुझे भी नहीं मालूम था, एक आदमी ने बताया कि उनकी बेटी नहीं मान रही थी, उन्हें बेटी को पकड़ के घुंडू कर दिया, कहाँ जाती है अब जा। लड़की अगर घुंडू हो जाएगी, कोई तुर्रम खान, कोई तीस मार खान उसको अपना नहीं बना सकता, औरत की खूबसूरती उसके बालों में है। तो ऐसी लड़की, जो लड़की नहीं मान रही है, जो लड़की ज़िद पे अड़ गई है कि मुझे तो गैर मुस्लिम के साथ भाग कर ही शादी करना है, चुपके से कैसा भी करके इसके हाथ बांधे, पैर बांधे, पूरा जो है ख़ानदान इकट्ठा हो जाए, इसको कैसा भी बांध कर इसको घुंडू कर दे, इंशाल्लाह ये नहीं भागेगी। दूसरा बात क्या करना है इसके साथ, दूसरा काम, इसका फ़ोन लेकर तोड़ दें। भाई इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम फेसबुक कौन सा कॉलेज वाले पढ़ाते? कोई एक कॉलेज वाले लेकर आ रहा हो पूरी दुनिया में से, जो बोलता हूँ भाई हमारी कॉलेज की पढ़ाई इंस्टाग्राम पर होती है। हमारी हर लड़की देखो, अक्सर लड़कियाँ, सब नहीं बल्कि अक्सर लड़कियाँ ऐसी हैं जिनका इंस्टाग्राम पर जो है वो उन्होंने अलग नाम से अपनी आईडी बनाई हुई है, अलग फ़ोटो लगाया हुआ है, मालूम होता है कि अपनी बहन अपने घर की है। ऐसे एक वाक्य इंस्टाग्राम पर वो उनकी बातें होने लगी, बातें होते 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 एक दिन उन्होंने, कई साल हो गए बातें होते होते, शादी की बात आई और उन्होंने कहा कि एक मुलाकात कर लेंगे, चलो वो होटल में गए मुलाकात के वास्ते, तो सब सामने देखकर उन्हें हैरान हो गया, ये भाई था ये बहन है। और बातें कैसे हो रही है, उन्होंने अपना नाम भी चेंज किया हुआ है और DP भी चेंज की हुई है, अब इसको नहीं मालूम ये मेरी बहन है, इसको नहीं मालूम ये भाई है। होटल में गए तो मालूम है कि ये मेरी बहन है, ये मेरा भाई है, ये मैंने अपनी आँखों से वो वीडियो मंजर देखा है।
तो इसलिए अगर हमारी नौजवान बेटियों के फ़ोन में इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, उनको काट दें। ये अमल हम सबको करना है। अगर कोई इन बातों को आपको बताए तो नाराज़ ना हो, वरना अभी की बात है, एक बेचारा मौल साहब थे, उनकी वो मस्जिद में इमाम थे तो उनको निकाल दिया। तो मेरी उनसे बात हुई, आप वहाँ 4 साल से इमाम थे ना, क्यों निकाल दिया? उनका कहा कि हमारे मस्जिद में पड़ोस में थे, ये मामला चल रहा था, मैंने उनकी लड़की को किसी गैर मुस्लिम के साथ देख लिया तो मैंने उनको बता दिया। ये बताना मेरे लिए अजाब बन गया। मैंने उनको बताया इसलिए ताकि वो अपनी लड़की की हिफाजत करें, उन्हें मुझको निकाल दिया कि तू हमारी लड़की के चक्कर में था और हमारी लड़की तेरे बहकावे में नहीं आई, लिहाजा तू हमारे लड़की पर इल्ज़ाम लगा रहा है, अब तेरी जगह हमारी मस्जिद में नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह, ये कैसी बात है? अगर कोई बताया जाए तो उसको अपना खैर खा समझे, उसको अपना दोस्त समझे, उसको अपना समझे कि ये मेरा अपना है, ये मुझे वो बातें बता रहा है कि मेरी बच्ची की इज्जत बच जाए। इसलिए शर्म ना करे कि ये जो वक्त है, ये ज़माना शर्म करने का नहीं है। अगर आपने किसी की बेटी को देख लिया है तो चुपके से कैसा भी करके उनको बताएं कि आपकी लड़की के हाल ये हैं, आपकी लड़की ऐसा कर रही है। मालूम हो जाए तो झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, लड़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, उससे दुश्मनी करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि सबक हासिल करें कि ये बहुत अच्छा आदमी है कि इसने मेरी लड़की के बारे में मुझे बता दिया है, आगाह कर दिया है, अब मुझे अपनी लड़की का ईमान बचाना है। वरना इतनी सी बात पे वो ना बताते, वो भाग जाती, फिर क्या होता? कम से कम ये तो यहाँ रहते, अब इमाम साहब को इस बात पे निकाल दिया कि उसने हमारी बच्ची के बारे में बता दिया है। भाई बताया, अच्छा करा। दोस्त जो होता है ना, दोस्त हकीकत में जो दोस्त है, हुजूर ने फरमाया वो हकीकी आपका दोस्त वो है जो आपके गुनाह पर आपको तंबीह कराए, आपकी इसलाह करे, ये आपका हकीकी दोस्त है। और जमीयत उलमा जो उन्होंने एक लेटर पेड में कुछ बातें की हैं, तो उन बातों को मैं आपको बता देता हूँ कि इस वक्त में ये काम करना है अपनी नौजवान लड़कियों के साथ, अपने ये काम करना है तो आपकी इज्जत बच जाएगी, वरना इज्जत चली गई तो दोबारा फिर वापस नहीं आएगी, दोबारा आपके साथ कोई नहीं बैठेगा। आप जिस तरह इज्जत से अब मस्जिद में आ रहे हो, मस्जिद में और समाज में बैठ रहे हो, रिश्तेदारों में बैठ रहे हो, लेकिन अगर आपकी नौजवान लड़की किसी गैर मुस्लिम के साथ भाग गई तो फिर आप ऐसा नहीं बैठ सकते हो। आप आप चेहरा छुपाते रहोगे लेकिन आप मजबूर हो जाओगे चेहरा छुपाते, लेकिन आपको छुपाने के लिए भी जगह नहीं बचेगी। इसलिए ये काम कर ले। सबसे पहले जमीयत उलमा हिंद ने फरमाया, सबसे पहले अपनी बच्चियों को पर्दे का अहतमाम कराएं, पर्दे में भेजें। जब मालूम हो गए हालात हमारे सामने क्या हैं, फिर भी कोई आदमी अपनी नौजवान लड़कियों को यूं ही अकेले भेज देता है और बगैर पर्दे के कॉलेज भेज रहा है, तो ये खुद चाह रहा है कि मेरी बच्ची किसी के साथ भाग जाए। तो सबसे पहले क्या काम करना है कि पर्दे का अहतमाम करना है। दूसरा क्या काम करना है, अपनी बच्ची के अंदर हया का जज्बा पैदा करना है, शर्म और इफ़त और पाक दामनी के जज्बे उसके अंदर पैदा करना है कि शर्म क्या चीज़ होती है, हया क्या चीज़ होती है। तीसरा काम क्या करना है कि उसको तौहीद की अज़मत बताना है, अल्लाह एक है, तौहीद क्या चीज़ है, रिसालत क्या चीज़ है, सहाबा के वाक़यात, सहाबी के वाक़यात और हज़रत फ़ातिमा के वाक़यात, हज़रत आयशा के वाक़यात, ये वाक़यात उनको बताना है। तीसरा काम क्या करना है, घर के अंदर दीनी तालीम करना है, घर के अंदर दीन जिंदा करना है, घर के अंदर दीन का माहौल पैदा करना है। सब नमाज़ पढ़ें। बाप को नमाज़ पढ़ के ज़माना हो गया, उन्हें चाहता है कि मेरी बेटी जो है वलिया बन जाए, ये नहीं हो सकता। बाप ही नमाज़ नहीं पढ़ रहा है तो घर में कौन भी नमाज़ नहीं पढ़ेगा। सबसे पहले बाप नमाज़ पढ़े, फिर बीवी नमाज़ पढ़ेगी, फिर बच्चे नमाज़ पढ़ेंगे। तो घर को दीनी घर बनाए, दीनी माहौल घर में पैदा करें। चौथी चीज़ क्या है, घर में किसी किताब की तालीम करें, कोई एक किताब जो आपको पसंद हो, कोई भी किताब जो आपको अच्छी लगे, जो आपको पसंद हो, वो किताब की घर में तालीम करें। और पाँचवीं बात यह है कि मखलूत तालीम से बचाए, को एजुकेशन, जहाँ लड़के और लड़कियाँ दोनों एक साथ पढ़ रहे ऐसे कॉलेज में, बहुत सारे कॉलेज अब भी ऐसे मौजूद हैं, बहुत सारे कि जिनमें सिर्फ लड़कियों की पढ़ाई है, लेकिन वहाँ नहीं पढ़ा के वो लड़की को भी ज़रा शौक है ना, एक इधर बाजू बैठना, एक सामने बैठना, एक बीच में ज़रा हीरोइन बन के बैठने का है, तो अब हीरोइन बनेगी, बाद में तेरे को फिर विलन भी बनाएंगे ये लोग। तो पांचवा काम मखलूत तालीम से, यानी जहाँ लड़के और लड़कियों की पढ़ाई एक जैसी हो रही है वहाँ से अलग करना है। और छठा काम क्या करना है, अपनी नौजवान लड़की को किसी आलिमा की सोहबत में बिठाना है, जो उस्तादी माँ है, आलिमा है, जो बस्ती की नेक औरत है, उस औरत के पास उसको छोड़ना है कि भाई आपकी शादी को 30 साल 40 साल हो गए, आपकी घर से कभी कोई लड़ाई की झगड़े की आवाज़ नहीं आती है और आप अपने शोहर के साथ अच्छी तरह रहती हो, ज़रा मेरी बेटी को भी चंद बातें सिखा दें। और सादी बात यह है कि ट्यूशन से दूर रखना है, भाई इतना दिमाग में ट्यूशन पढ़ाने की क्या ज़रूरत है, ट्यूशन के नाम से वहाँ इधर वो गैर मुस्लिम का घर में जा रही है पढ़ने, गैर मुस्लिम पढ़ाने वाला, और गैर मुस्लिम जो है उसके साथ में बैठा है, अभी ट्यूशन पढ़ रहे, उसके बाद डेटिंग हो गई, उसके साथ भागी गई। ट्यूशन से अपने बच्चों को बचाए। और आठवीं बात यह है, सहेलियों से बचाए। सहेली जो होती है ना, बड़ा खुश है आदमी, मेरी बच्ची सहेली के साथ गई सहेली के साथ है, लेकिन वो मिलाने किससे ले गई है, सहेली के साथ गई है लेकिन वो सहेली सहला से मिलाने लेके गई है, फिर उसके साथ ही कल्ब चंपत हो जाएगी, वो फिर कुछ भी नहीं कर सकते, इसलिए सहेली से बचाना है। अब वो सहेली चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, दोनों सहेली से, अब सहेलियों का वो ज़माना नहीं है, वरना अभी वक्त है, अभी आपकी बेटी घर में है, कल को जब भाग जाएगी तो आप खून के आंसू रोओगे।
मैं सही बता रहा हूँ। और नौवीं बात क्या है कि अपने बच्चों को गाड़ी नहीं दिलाना है, एक्टिवा नहीं दिलाना है कि भाई तू कहीं भी जा, बल्कि अगर जाना है तो खुद उसको छोड़ें, भाई तेरे को कहाँ जाना है हमारे साथ चल, तेरे को कहाँ जाना है हमारे साथ। और दसवीं बात यह है कि बेटी को रिश्तेदारियों में ना छोड़े, मामा के यहाँ, खाला के यहाँ, जो बेटी आपकी मामा के यहाँ भाग भाग कर जा रही है समझ ले मामा के यहाँ इसका चक्कर है, जो बेटी खाला के साथ भाग भाग कर जा रही है वो यहाँ रहना। बाप से बेहतरीन तरबियत अपनी औलाद की कौन भी नहीं कर सकता है। आपका जो साला है वो आपकी बेटी को, जो उसका मामा है उसको नहीं समझा सकता उस तरीके से जिस तरीके से आप समझा सकते हो। तो अपनी बेटियों को खाला के यहाँ, चाचा के यहाँ, फूफो के यहाँ अगर जाना है तो अपने साथ लेकर जाएं, अपने साथ लेकर आएं, वरना बाद में मालूम होता है इसका एक बॉयफ्रेंड खाला के यहाँ है, एक बॉयफ्रेंड ताऊ के यहाँ है, एक बॉयफ्रेंड फूफो के यहाँ है, एक बॉयफ्रेंड मामू के यहाँ, इतने बॉयफ्रेंड लेकर फिरने वाली औरत एक लड़की शादी के बाद किस तरह अपने शोहर की खिदमत कर सकेगी, किस तरह अपने घर को जन्नत बनाएगी, बल्कि यह तो अपने घर को दोजख बनाने में माहिर है। और उसके बाद ग्यारहवीं बात क्या है, अपनी बच्ची की फ़ोन पर नज़र रखना है। अपनी बच्ची का जो फ़ोन का लोक है वो घर में सबको मालूम होना चाहिए। फ़ोन हर किसी ना दे, भाई जो रिश्तेदार आपके हैं वो रिश्तेदार उसके भी हैं, किस रिश्तेदार से बात करनी है उसको पूछे, भाई फ़ोन मेरे पास फ़ोन है, किस रिश्तेदार से बात करनी है मैं कराऊंगा बात, मेरे सामने फ़ोन इस्तेमाल कर। अगर आपकी बच्ची के पास फ़ोन है और उसमें ऐसा सख्त लोक है कि वो आपको भी समझ में नहीं आ रहा, तो आप समझ लें कि दाल काली नहीं, दाल में काला नहीं बल्कि पूरी दाल काली हो चुकी है। इस तरह कभी कभी अपनी बेटे और अपनी नौजवान बेटियों के बच्चों का फ़ोन हासिल करें। अगर आप अपने बेटी का बेटे का फ़ोन मांगा उसने फ़ौरन दे दिया तो समझ लें अभी मामला साफ है। अगर वो फ़ोन, मैं अभी एक फ़ोन करके आता हूँ, बस अभी अभी एक फ़ोन करके नहीं आ रहा, बल्कि जो उसके डाटाज हैं उन डाटा को डिलीट करके आना, वो डिलीट करके आ रहा वो। तो इसलिए अपने नौजवान बच्चों को फ़ोनों पर नज़र रखें, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर और जो व्हाट्सएप, इन सब के ऊपर नज़र रखें। नौजवान लड़की को शादी से पहले इन सब चीज़ों की चलाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद जब घर में जवान बच्ची है तो जवान बच्ची के बाद पास माँ सोए, जवान बेटों के पास बाप सोए, बाप सोए। क्या कैसे बताऊँ मैं, कितनी शर्म की बात है, 50 साल शादी को हो गए, 60 साल की उम्र हो गई, आज भी मियाँ बीवी दोनों एक साथ सो रहे हैं अलग कमरे में। बताओ कितनी डूमरने की बात है, बच्चों को अलग कमरा दे दिया, उन्हें वहाँ अलग कमरे, वो तो बिगड़ेंगे भाई, आपने मैदान साफ कर दिया है। इसलिए आपकी तबीयत अभी खुश नहीं हुई क्या, आपकी तबीयत खुश हो जानी चाहिए 50 साल हो गए शादी को, समझ रहे नहीं, अब भी तबीयत खुश नहीं हुई क्या, तबीयत खुश हो गई, आप जो है बूढ़े हो गए, आपकी उम्र हो गई, अब आप छोड़ें, आप जो है अपने बेटे को लेकर अपने साथ सोए। माँ को चाहिए कि अपनी जवान लड़कियों को लेकर अपने पास सोए ताकि घर के अंदर सुकून बना रहे, वरना अपनी आपकी बेटी भाग जाएगी। और तेरहवा काम क्या करना है आपको कि फिल्म और गाने से खुद भी दूर रहना है, अपने बच्चों को भी फिल्म और गाने से दूर रखना है। फिल्म की आदत, गाने की आदत जब तक ख़त्म नहीं होगी हमारे नौजवान लड़के और लड़कियों से, तब तक ये लड़कियां भागने से बात नहीं आएंगी, क्योंकि गाने और फिल्मों में यही दिखाया जाता है कि भाग जाओ और ये कर दो वो कर दो। और चौदहवा काम आपको क्या करना है कि जल्दी शादी करना है। और पांचवा, पंद्रहवा काम आपको ये करना है, घर में दीनदारी पैदा करना है, सब नमाज पढ़े, सब कुरान पढ़े, जन्नत से अपने बच्चों को डराए, जन्नत से, जन्नत के वाकयात सुनाए, जहन्नुम से अपने बच्चों को डराएं। ये सब काम जब अपने घर में होंगे तो इंशाल्लाह आपके घर में इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा, आपके घर की तर्तीब सारी ठीक हो जाएंगी। तो बातें बहुत है, अल्लाह ताला इन सब बातों पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मालीना इल्लल बला।